as I sit here, my whole being, I wish I was there in person. But we know the pandemic is making things difficult for all of us. I'm however happy that you have kept the agenda, Honorable Minister, irrespective of the pandemic, and we can have this day to commemorate with our young friends. The National Girl Child Day, as we know, aims towards promoting awareness about the rights of the girl child and to increase awareness on the importance of girls' education and their health and nutrition. It demonstrates India's steadfast commitment and progress in preventing child marriage, promoting adolescent empowerment, and ending violence against women and against girls. I'd like to also appreciate and recognize the girls and boys who are here today. Thank you for being here. Thank you for the leadership that you're showing amongst your peers and in our society. And indeed, I'm very pleased to see you already actively participating in the event. Honorable Minister, we all know that the Honorable Prime Minister's programs have been key to leading the way in the progress that is being made. The Honorable Prime Minister's Beti Bachao Badao initiative has highlighted the issue of gender bias sex selection and need to improve gender equality and promote girls' education and participation. In addition, specific interventions on women's employment and programs on the empowerment of adolescent girls are being rolled out. Your ministry, the Ministry of Women and Child Development, has further posted this with a mission-based approach with Mission Shakti and Mission Fasala. As a result of these flagship programs and schemes, India has made significant gains on gender equality, as reported in the recent NFHS-5 study. For example, the sex ratio at birth has increased steadily from 919 to 929 per 1,000 boys. And we are pleased that the government has taken big measures, huge measures to prevent child marriage. And we can see a reduction in that as well. And for all this, we commend the strong drive by the government and by the ministry to prevent child marriage and to bring it to an end. Of course, we all know challenges remain in achieving gender equality everywhere in the world, in India and everywhere in the world. We need to leverage all opportunities to talk about the importance of the value of the girl child over and over again, especially on a day like this. In India, as in many other countries of South Asia, girls and boys experience adolescence in a different way. While boys tend to experience more freedom, girls tend to face extensive limitations on the ability to interact and to interact freely and to make decisions affecting their study, their work, their education, their marriage, and their social relationships. It is important that girls' aspirations to work are supported and simultaneously that there's an enabling environment to mitigate the barriers around their mobility, continue their education, and preventing child marriage. For UNICEF, I'd like to say that we are committed, Honorable Minister, and all colleagues online to working with the government and with all partners on this agenda. We are committed to
working closely with the government of gender as it implements the missions and as it rolls out further progress for girls and women. I'd like to welcome everyone here, especially our young friends, both girls and boys, for joining us from different walks of life. Today is a day to celebrate every girl. And again, I'd like to emphasize, today is a day to celebrate every girl. And today, we once again celebrate every girl, her unique story, the progress that you are making, the challenges that you continue to face, and the accomplishments that we are seeing all over. But we also welcome the boys here who have been positive role models of promoting gender equality in their families and communities. So indeed, it's a day of hope. We know more work has to be done, and we applaud the leadership of the country for the huge work being done. And again, as UNICEF, we stand committed to going the full journey with you. I thank you again for inviting me and for inviting UNICEF and for the strong partnership that we have. I'd like to hand over to you again. Namaskar. अपने शब्दों को हमारे साथ साझा करने के लिए धन्यवाद सर। हमारे पास आप सभी को दिखाने के लिए एक छोटा सा वीडियो है। हर घर में खुशियां बिखेरती हैं जब नन्ही सी गुड़िया की आंखें खुलती हैं। उत्तर से दक्षिण, पूरब से पश्चिम, लहराती है सशक्तिकरण का परचम। इनमें बसती खुशहाली, इन्हीं से रोशन जहां। भविष्य की उज्जवल धूप में देश को सवार रही लड़कियां। कभी आकांक्षाओं को उड़ान देती, कभी वो दिन भर सपने बुनती, जिम्मेदारियों को कंधे पर लिए चुनौतियों के सामने डट कर खड़ी होती। इनमें बसती खुशहाली, इन्हीं से रोशन जहां। भविष्य की उज्जवल धूप में देश को सवार रही लड़कियां, वो कहती हैं हम किसी से कम नहीं, बस बराबर समझो और हमें कोई गम नहीं। अपने हक के लिए आज मचा रही है हलचल, जसपिंदर, साबिया, मीरा या रेचल, इनमें बसती खुशहाली, इन्हीं से रोशन जहां। भविष्य की उज्जवल धूप में देश को सवार रही लड़कियां, ये हैं रौनक, इनसे है देश का उत्सव। आइए मिलके मनाएं हम कन्या महोत्सव। यह वीडियो वाकई दिल को छू लेने वाला था। दीबा, क्या कोई ऐसा एसडीजी है जो लैंगिक समावेशिता से संबंधित है? हाँ राम, एसडीजी 5 लैंगिक समानता, जो लड़कियों के खिलाफ सभी प्रकार के भेदभाव को खत्म करने और सभी कमजोरियों से पीड़ित लड़कियों को सशक्त बनाने का प्रयास करता है। आज हमारे पास देश भर से बच्चे भी हैं जो आप सभी के साथ अपनी कहानियां साझा करेंगे। अब मैं कार्यक्रम को आगे बढ़ाने के लिए यूनिसेफ से तनिष्ठा मैम को आमंत्रित करना चाहूंगी। आज देश भर से, जैसे अदीबा ने कहा, बहुत सारे बच्चे, लड़कियां और कुछ लड़के भी हमारे साथ जुड़े हैं। और माननीय मंत्री महोदया जी का जो विजन था आज के दिवस के लिए, उसको साझा करते हुए हम ये देख रहे हैं कि जो ये लड़कियां हैं वो विभिन्न प्रदेशों, विभिन्न पहचानों और परिस्थितियों के को दर्शाती भी हैं, क्योंकि हर लड़की खास है।
माननीय मंत्री महोदया जी, शुरुआत में बच्चे अपनी कुछ बात आपके साथ रखेंगे, आपको कुछ सवाल भी करेंगे। आप चाहें तो बच्चों को उनके एक सवाल का साथ साथ भी जवाब दे सकते हैं, या अंतिम में जब सारे बच्चे अपनी बात रख ले तब भी ले सकते हैं। कनिष्ठा जी, जैसे जैसे सवाल किए जाएंगे मैं वैसे वैसे तुरंत ही उनका जवाब देना चाहूंगी, ताकि बच्चों को संतोष हो कि यूनिसेफ के प्लेटफॉर्म पर आकर वो स्वयं मंत्री से सवाल भी कर सकते हैं और तुरंत जवाब भी पा सकते हैं। बिल्कुल मैम, तो इस सत्र को आगे बढ़ाने के लिए मैं अपनी 12 साल की जो साथी है, गुजरात से जुड़ी हुई है आर्या, उसको आमंत्रण करूंगी। A very good afternoon and happy Girl Child Day to Honorable Smriti Irani Ma'am, respected Regional Director UNICEF, UNICEF India Chief and esteemed guests. I am Arya Chavda from Ahmedabad, Gujarat. I am 12 years old. I am an author of 8 books. Through my books, I pen down my thoughts and voice down my words by raising awareness on relevant topics crucial in today's world. Among these topics, girl-child education is the closest to my heart. I started writing on this topic when I had realized that there is no duty more important than ensuring that children are educated. This is my book, Rising Above. I have written it on the importance of girl-child education in the society. Minister Ma'am, let me remind you that a year back you had called me to appreciate my book, Seeds of Hope, and I was really inspired by your talk, and I had chosen to write a book for you on girl-child education, and that is why I sent my first copy of this book, Rising Above, at your office. My book, Rising Above, emphasizes that every girl child deserves a chance to learn and that girls can only rise above their situation when they are educated. I am a fervent believer that small actions lead to big changes, and in the future, I want to continue to write books and spread awareness among the youth. When I think about Azadi Ka Amrit Mahotsav, I feel that we children have a huge potential, and that the best policy that we could use is each one teach one. With this policy, we can spread more awareness on the necessity of girl-child education in the society and ensure that each one of us is educated. My books empower readers to find their voice and use it to speak out for change. The message that I would like to pass to children of my age is that we need to change our current mindset and understand our surroundings to create a change and work for the betterment of our nation. The COVID-19 pandemic brought many challenges which mentally affected children. I would like Smriti Irani Ma'am to talk about reversing the impact of COVID-19 on mental health of children. Arya, at the onset, let me say how proud I am today to meet you digitally on this, the joyous occasion of the National Girl Child Day. Aaj UNICEF ne is karyakram ka shirshak Kanya Mahotsav diya hai. Jaisa ki Adiba ne aur Ram ne apne udbodhan mein ullekhit kiya, देश भर में इस बात का उत्सव है कि हमारी बेटियां न सिर्फ सपने देख रही हैं, बल्कि सपनों को साकार करने के लिए भी अपनी एक प्रबल भूमिका निभा रही हैं। उसी भूमिका में आ रहे तुम्हारा किताब लिखना इतनी छोटी सी उम्र में, और वो भी एक ऐसे गंभीर मुद्दे पर, अपने आप में सराहनीय है। मेरे लिए तो और भी गौरव की बात है कि जिस लेखिका को मैंने एक साल पहले फोन पर बधाई दी, आज उसे साक्षात डिजिटली देख रही हूं। आर्य कहते हैं कि सरस्वती हर बेटी में बसती है। आज उसी का प्रमाण तुमने अपने लेखन, आदिबा ने अपने उद्बोधन से हम सबके सामने प्रस्तुत किया है।
But you spoke about a very essential element and a challenge that is originated due to the COVID pandemic, which is with regards to mental health. I would like to share through you with the August audience that under the aegis of the Women and Child Development Ministry, we have collaborated with NIMHANS, which is the premier institution for mental health in our country. We started a project called Samvad. Samvad, in English, if you translate it, means conversation. And these are the meaningful conversations with mental health specialists that we are facilitating under Project Samvad. Our intention area was this. A year and a half ago, we reached out to every state administration, especially those homes which are known as CCIs, the child care institutions, which give shelter to children who are in conflict with law or who are in need of protection of the law. We also were cognizant of the fact that people who are serving in these institutions also need mental health support. And that is why, in collaboration with NIMHANS, under Samvad, if a child is in need of a mental health specialist or if a child's caretaker, guardian is in need of a mental health specialist, we provide that support under Mission Samvad. I am today hopeful of an enhancement of that project because in a mere 1 year, we have managed to support over 1 lakh individuals under that project alone. And Arya, you'd be happy to know that this project is only dedicated to children. So it is not as if it is a facility for grown-ups and children have been given a modicum of space. The fact that the government of India, with the blessings of the Prime Minister, dedicated a facility totally to childcare and mental health challenges is something which became a tool of support for many institutions across the country. But Arya, tumse maine pichle saal jab baat ki, tab se lekar ab tak, tum bhi bahut evolve hui ho. So let's look at an evolution thanks to my conversation with you. What I propose today, and as Abida and Ram had invited George to give his opening remarks, let's pool in the efforts of UNICEF along with NIMHANS and the Ministry of Women and Child Development and have a conversation on mental health challenges which have affected children and parents and the support system that children have in institutions and propose a program for UNICEF and George to consider. What say, Arya, on National Girl Child Day, let the two of us girls propose something to UNICEF and let's see if UNICEF accepts our offer. Yes, ma'am. So now turn the tables to George and ask him, would George accept the proposal by two Indian girls? One woman and one girl. Ask him. Sir, would you like our proposal? I'm so carried away by I'm so carried away by what you're saying, and I'd like to congratulate you. Ace Books, I see in you, as Minister said, you embody that we all like to see in the girl child, and thank you for that. So continue the good work. But George, the pertinent question is, do you accept Arya's proposal, which is supported by the Ministry of Women and Child Development? Indeed, I do. I do, Honorable Minister, and mental health, like you have said, and like Arya said, it's one of the issues that we are dealing with across the world. So I wholeheartedly accept the proposal, and we'll be in touch to fashion out a program that builds on the good work that is going on in the country. Thank you, George. So Arya,
कन्याओं का उत्सव इसलिए मनाते हैं क्योंकि कन्या हमेशा समाज और परिवार को कुछ देती है। तुमने आज इस संवाद के माध्यम से समाज को एक नई दिशा देने में अपना योगदान दिया, इसलिए तुम्हारा बहुत बहुत अभिनंदन। थैंक यू सो मच सर एंड मैम। टू लीड दिस टॉक फर्दर आई वुड लाइक टू कॉल अपॉन अलका हु इज 17 इयर्स ओल्ड फ्रॉम ओडिशा। हेलो मैम, आजादी का अमृत महोत्सव उपलक्षे समस्त अतिथि मान मोर प्रणाम। बाल्य विवाह भाई एक कुप्रथा को अटकवाई आम मैंने एक संगठन या नाम सखी से हेली एवं ए दिगरे आमर जिला स्तर में जो बाल्य विवाह प्रतिरोध मंच अच्छी से सब बेले कार्य करुच्ची। कारण बाल्य विवाह होगा द्वारा गोटे झीर जो अधिकार मान सब क्षुण्ण होता है, गोटे झीटी शारीरिक स्तर में मानसिक स्तर में निर्यातनार शिकार कारण एवं यही संगठन मध्यम अनेक गुड़े किशोरी बालिका आम सहित जोड़ी हो रही। आम संगठन मध्यम आम गोटे सांगर बाल्य बहुत मध्य अटकई पारि ए दिगरे आमको चाइल्ड लाइन सीडीपीओ मैम आम अंगनवाड़ी दीदी एवं सीएमपीओ साहय करवल तार बाल्य बहुत अटकई नु बर से आग को किपर पाठ पढ़व से तार कलेज नाम लिखाई मो सांग अनेक झी अच्छा जो मैंने बाल्य बहुत रक्षा पाईगले आग को बढ़वार कौन सी सुजोग पाई ना ए दिगरे कौटिना कौटि पैतृक समाज चाप रही जे गोटे झीटे जदि आग को जदि बेस बयस होता भल बर मिलना ए सब को एड़ाई देले आमर जो सफल प्रयास द्वारा दस हजार ओडिशार 10,000 ग्राम को बाल्य विवाह मुक्त ग्राम मध्य घोषणा कर सारी एवं एथिपाई मु आमर ओडिशा राज्य महिला शिशु विकास विभाग माननीय निर्देशक एवं सेक्रेटरी सीडीपीओ डीएसडब्ल्यू आमर कलेक्टर महोदय एवं समस्त डीसीपीओ सर एवं समस्त आमर आईसीडीएस कम्युनिटी को धन्यवाद देवा चाहिए जे ए बाल्य विवाह क्षेत्र रे से माने निराकरण एवं तहार सुदृढ़ पदक्षेप मत ध्यान एवं मु ए जो आज कन्या महोत्सव पालन कहवाक चाहिए प्रत्येक शिशु एवं कन्या महोत्सव प्रत्येक शिशु एवं कन्या मान निश्चित भाव प्रभाव पड़े। शेष मंत्री महोदय को गोटे प्रश्न पचारे चाहिए जे आम जो शिशु मान को बाल्य बहुत उद्धार करुचु एवं जो पे अधारु पाठ छाड़ी देखी से मगणा शिक्षा एवं वृत्ति कौन सी प्रकार सुविधा एवं सुजोग सरकार तरफ रु अच्छी कह धन्यवाद चाहिए। Ma'am, would you like me to repeat the question for you that she? Yeah, I think for the convenience of everybody else who's joined us, because I know Bangla and a little bit of Odia. However, yeah. Tanishtha, for the convenience of everybody who's joined us, you can repeat the question in English and I'll answer. Sure. Bhala bole chho, Alka. Thank you. So Alka is asking that the children, the girls that are rescued from child marriage, early marriages. What are some of the avenues for their development that are available for in terms of their educational, skilling, employability options? I think one needs to consider that Alka, Ingrid ji te bolbo ki Hindi te? Hindi bolbo ki Ingrid ji? Hindi, I think. Hindi bolbo ki Ingrid ji? Alka, you are... हिंदी ठीक अलका हिंदी बोलू ना जी मैम। हाँ तो अलका तुमने दो प्रस्ताव दिया है, एक तो बहुत अभिनंदन तुम्हारा कि बाल विवाह को रोकने में तुमने एक सामाजिक चेतना को जन्म दिया और समाज सरकार के बीच में समन्वय कर बहुत सारी बच्चियों को संरक्षित करने का तुम अपना योगदान देकर काम कर रही हो, उसके लिए हम सब की ओर से बहुत बहुत अभिनंदन।
ये सत्य है कि आज जो भारत सरकार ने बच्चों के संरक्षण की दृष्टि से, महिला के संरक्षण की दृष्टि से कई कदम उठाए हैं। देश भर में प्रधानमंत्री जी के निर्देश पर 733 वन स्टॉप क्राइसिस सेंटर्स चलते हैं। पिछले बजट में जो हैवी बर्डन डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जहां पर महिलाओं के खिलाफ क्राइम्स की संख्या ज्यादा है, वहां पर 300 और सेंटर्स खोलने का प्रावधान प्रधानमंत्री जी ने सुनिश्चित किया है। देश भर में 35 से ज्यादा महिलाओं को संरक्षित करने के लिए हेल्पलाइंस भी चलते हैं। निश्चित रूप से चाइल्ड लाइन का भी इसमें एक योगदान है बच्चों के संरक्षण की दृष्टि से। अलका, तुमने जो आज बात कही उससे मैं एक प्रस्ताव देना चाहती हूँ जॉर्ज को, जैसे कि आर्या की चर्चा से हुई। जॉर्ज, आई एम ऑफ द ओपिनियन, एज यू आर अवेयर, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज प्रपोज्ड एन अमेंडमेंट टू द प्रोहिबिशन ऑफ चाइल्ड मैरिज एक्ट सो दैट द एज ऑफ मैरिज फॉर यंग गर्ल्स इज एनहांस्ड टू 21 इयर्स एंड दे आर ब्रॉट एट पार विद मेन। I propose a coalition of all such young girls like Alka from across the country to come together and engage with the Ministry of Women and Child Development. The Government of India is committed to skilling of young girls, and that is why the Honorable Prime Minister has constituted a separate ministry altogether to look after such endeavors. The National Education Policy, for the first time in the history of our country, now has a gender inclusion fund. So along with the government's initiatives on education, on skilling, we have the nutrition component that falls under the aegis of a Women and Child Development Ministry. But I think what needs to be celebrated is the potential of young girls like Alka. And that is why I propose that in collaboration with UNICEF, we create a coalition of such young girls so that the consciousness with which they work is a consciousness that we can support administratively. So Alka, yes, the government is committed through its skilling programs, its education programs and entrepreneurship programs, where financial instruments like Mudra Yojana, startup and stand-up schemes, particularly is dedicated to helping women and young girls. I will be delighted to receive you in the national capital, Alka, along with such conscientious young women who are working to protect children from early marriages. I look forward to that engagement in person with you. But thank you for your courage and your contribution. Thank you for your inspirational story, Alka. I am sure that the children listening to us today will truly be inspired by you. Now, I would like to call upon Rupanjali, who is 17 years old, and Rinal, who is 18, from Assam, to speak. सभी को मेरा नमस्कार। माननीय मैडम स्मृति रानी जी और यूनिसेफ की सभी कार्यकर्ताओं को मैं धन्यवाद देना चाहूंगी कि आज मुझे अपने शब्दों को रखने का मौका मिला, और साथ ही मैं धन्यवाद देना चाहूंगी मेरे माता पिता को जिन्होंने मुझे इस काबिल बनाया। मेरा नाम है रूपांजलि बड़ाइक, मैं आसाम के डिब्रूगढ़ जिले के दिकमटी गार्डन से बिलोंग करती हूँ। मैं एजेस फर्स्ट ईयर कॉमर्स में पढ़ रही हूँ। मुझे किताबें पढ़ना और हर दिन कुछ नया करने का शौक है। मेरा जीवन का लक्ष्य है कि मैं गणित विषय में पीएचडी करूँ और सरकारी विभाग में नौकरी करूँ, और साथ ही कुछ ऐसा करूँ जिससे हमारे यहाँ की लड़कियों को मुझसे कुछ प्रेरणा मिल सके। हमारे घर में मेरे माता पिता, एक बड़ी बहन और दो छोटी बहन है। दोनों छोटी बहन हाई स्कूल की पढ़ाई कर रही हैं। बड़ी बहन ने मैट्रिक तक की पढ़ाई पूरी करने के बाद स्किल इंडिया के अधीन काम करने के लिए आउट ऑफ स्टेट गई हुई थी, पर परिवार की स्थिति अच्छी ना होने के कारण उनको 2 साल में ही वापस आना पड़ा, और अब यहीं पे काम करके हमारे पूरे परिवार को संभाल रही है। हमारे घर में 4 लड़कियां हैं, उस वजह से हमारे माता पिता को ऐसा लगता था कि अगर हमारे घर में भी एक बेटा होता तो अच्छा होता। हालांकि आज भी हमारे समाज में कुछ ऐसे परिवार है जो चाहते हैं कि घर का पहला संतान एक बेटा हो, पर लड़का और लड़की को लेकर जो सोच हमारे माता पिता का था उसको बदलने में हम कामयाब रहे हैं। जो काम लड़का कर सकता है वो लड़की भी कर सकती है। लड़का और लड़की को लेकर जो भेदभाव है वो शहर में तो देखने को नहीं मिलता, पर गांव में इसका प्रभाव आज भी थोड़ा बहुत देखने को मिलता है। मैं हमारे देश के उन पिताओं से, उन भाइयों से यही निवेदन करना चाहती हूँ कि वो अपनी बेटियों से, अपनी बहनों से ये कहे कि वो भी स्पेशल है। अगर वो अपने जीवन में आगे बढ़ना चाह रहे हैं पर उनका मनोबल टूट रहा हो तो आप उनको हौसला दें, प्रेरणा दें आगे बढ़ने के लिए। और साथ ही मैं सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगी कि हम जैसे निम्न परिवार में रहने वाली लड़कियां भी शिक्षा का लाभ उठा पा रहे हैं। हमारे यहीं पे हाई स्कूल तक की पढ़ाई की सुविधा भी है,
और मैं मैडम स्मृति रानी जी से ये निवेदन करना चाहूंगी कि स्किल इंडिया की अधीन काम करने के लिए लड़कियों को आउट ऑफ स्टेट जाना पड़ता है, और उस वजह से यात्रा के दौरान लड़कियों को बहुत सी कठिन परिस्थितियों का सामना भी करना पड़ता है। तो अगर जॉब अपॉर्चुनिटी हमारे स्टेट में भी होगी तो इससे बहुत ही सुविधा होगी। अंत में मैं अपने शब्दों को यही समाप्त करती हूँ और आप सभी का अच्छा स्वास्थ्य की कामना करती हूँ। धन्यवाद। रूपांजलि, तुम अद्भुत बोलती हो, और एक तुम्हें सीक्रेट बताती हूँ, हम भी तीन बहनें, चार नहीं, और मैं जानती हूँ कैसा लगता है जब आसपास के लोग कहते हैं कि काश माता पिता के पास बेटा होता तो कितना अच्छा होता। मुझे आज भी याद है, रूपांजलि मैं 7 साल की थी, एक दिन मेरी माँ को किसी ने ये कहा कि बेटा होता तो अच्छा होता, तो मैंने पलट कर उस महिला को कहा कि आप चिंता मत कीजिए, आपके बेटे से ज्यादा मैं अपने माँ बाप का नाम रोशन करूंगी। और आज तुम्हें जो तेज देख रहे हो रूपांजलि, उसको देख के इस बात का मुझे संतोष है कि ना सिर्फ तुमने अपने माता पिता का बल्कि अपने गांव का, अपने समाज का निश्चित रूप से नाम रोशन किया होगा। लेकिन रूपांजलि, गणित में पीएचडी करने के बाद नौकरी क्यों? तुम तो बहुत अच्छी शिक्षिका अथवा बहुत अच्छी इनोवेटर बन सकती हो या अपना बिजनेस चला सकती हो। मैं जानती हूं कि तुमने अभी स्किल इंडिया के संदर्भ में एक प्रश्न किया। मेरा ये मानना है कि भारत सरकार न सिर्फ स्किल इंडिया के माध्यम से स्किलिंग की बात करती है, बल्कि साथ ही अगर महिला चाहे तो अपना व्यवसाय खुद शुरू कर सकती है, और ज्यादा पैसों की जरूरत नहीं है। मुद्रा योजना के अंतर्गत 50,000 रुपए से लेकर 10 लाख तक की राशि एक महिला को उपलब्ध करवाई जा सकती है, जिसके अंतर्गत बिना कोई चीज गिरवी रखे महिला अपना व्यवसाय शुरू कर सकती है, अपने पैरों पर खुद खड़ी हो सकती है। साथ ही प्रधानमंत्री जी ने स्टार्टअप और स्टैंडअप इंडिया की संरचना ऐसी की जिसमें विशेष रूप से एडमिनिस्ट्रेशन में ये आदेश दिया कि हर जिले में विशेषता महिलाओं को समर्थन देते हुए स्टार्टअप और स्टैंडअप इंडिया का लाभ उन्हें देना चाहिए। तो महिलाएं मात्र नौकरी क्यों करें, नौकरी देने वाली बने। Thank you so much, Rupanjali, for your inspiring words. Now, I would like Mrinal to share his views. सबको नमस्ते, मेरा नाम मीना नायक है, मैं असम के डिब्रूगढ़ जिले में रहता हूँ। मेरे घर में मेरे माँ पापा के अलावा दो बहनें और एक भाई हैं। मैं टिंखंग कॉलेज के बीए फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ता हूँ। मेरे पिता छोटे मोटे काम करते हैं, मेरे माँ टी वर्कर हैं। जब मेरी माँ मतलब मेरी जब जो हमारी दीदी है वो जब 10 पास किया, उसके बाद सारे लोगों ने कहना चालू किया कि लड़की है क्या पढ़ाओगे उसे, अभी उसकी उम्र हो गई, देख लो उसके शादी करा देना चाहिए। तो फिर मामी ने कहा कि उसको पढ़ा लिखा कर मैं उसको अपने उसके पैरों में खड़ा रखने के लिए उसको मतलब पढ़ाना चाहती हूँ, वो अपने देश घूमना चाहती है, उसको भी दिखाना चाहता हूँ कि हम लोगों की लड़कियाँ कुछ जो कर सकते हैं, मतलब जो लड़के कर सकते हैं वो लड़कियाँ भी कर सकती है। फिर मम्मी ने किसी की बात नहीं सुनी। फिर उसके बाद जब दीदी को बीए पास करके जब नौकरी मिली कोलकाता में, फिर उस टाइम में भी सारे लोग कहने लगे कि अगर वहां जाकर कुछ हो जाएगा तो। फिर मम्मी ने कहा कि कुछ नहीं होगा, मुझे अपने लड़की पर विश्वास है, वो कुछ नहीं करेगी। फिर जब दीदी वहां से लौट के आई, फिर जैसे अपनी सक्सेसफुल अपनी लाइफ बन के आई, अपने पैरों पर खड़ा होकर दिखाई, फिर यहाँ के जो लड़कियां हैं वो सबको एक प्रेरणा मिला कि हम भी वो अगर कर सकते हम क्यों नहीं कर सकते। तो वैसे ही दीदी को देखकर मुझे भी प्रेरणा मिला। फिर हमारे जो यूनिटी ऑफ एविटा के जो हमारे क्लब है वहाँ पर भी सिखाया गया है कि जो लड़का कर सकता है वो लड़की भी कर सकती है। फिर हमने ऐसा सारे लोगों को प्रचार करना चालू किया, फिर लड़कियों को मदद करना चालू किया। फिर मैं भी यही सोचता हूँ कि मैं भी कुछ ऐसा ही करूँ। और वैसे ही करने के लिए मुझे मतलब मैम से आपका यही क्वेश्चन है कि मैम हम लड़के कैसे लड़कियों को उनके अधिकार प्राप्त करने में मदद कर सकते हैं, यही क्वेश्चन है मेरे। धन्यवाद मृणाल, मुझे इस बात की बहुत खुशी है और यूनिसेफ के प्रति आभार और अभिनंदन व्यक्त करती हूँ कि बेटियों के इस उत्सव में बेटों को भी सहभागी बनाया। कुछ लोगों को इस बात की खुशफहमी है मृणाल कि बेटियों का उत्थान सिर्फ महिलाएं और बेटियों को ही करना है, ये जिम्मेदारी पूरे समाज की है। और मैं अभिलाषी हूँ कि आज जो प्रश्न तुमने पूछा वो प्रश्न हर बेटे के मुख पर एक बार हो कि हम कैसे अपने परिवार में अपने समाज में महिलाओं के उत्थान में योगदान दे सकते हैं। 2-3 बातें निर्णय जो अगर तुम कर पाओ स्वयं तो मुझे लगता है वो आपकी अपनी एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी।
आपने अपने परिवार में महिलाओं की चर्चा की, लेकिन क्या ये संभव है कि जिस इलाके में आप रहते हैं वहां पर विशेष रूप से अगर कोई दिव्यांग बेटी हो तो उसे किस प्रकार की शैक्षिक मदद की जरूरत है, उसे किस प्रकार की सामाजिक मदद की जरूरत है, उसे चिन्हित कर अगर तुम और तुम्हारा परिवार उस एक बेटी की भी मदद कर सके तो मुझे लगता है समाज के लिए एक सुनहरा उदाहरण तुम प्रस्तुत कर पाओगे। आज अलका हो, आर्या हो, अदीबा हो, हम सब ने देखा कि उनमें प्रतिभाएं कितनी हैं, उतनी ही प्रतिभाशाली हमारी दिव्यांग बेटियां भी। तो अगर अपने इलाके में किसी दिव्यांग बिटिया की अगर तुम मदद कर सकते हो तो मुझे लगता है वो तुम्हारी ओर से बहुत बड़ा योगदान हो। और थोड़ी सी प्रेरणा मृणाल अलका से भी लो, जिसने उड़ीसा से बताया कि कैसे बच्चों का वो संरक्षण करती है और बाल विवाह रोकती है। अगर तुम्हारे इलाके में आसपास इस कुप्रथा को तुम देखते हो तो पुलिस को, चाइल्ड लाइन को 1098 पर तुरंत इत्तला करो। ये दो काम करोगे मृणाल तो भी मुझे लगता है समाज के प्रति तुम्हारे बड़े योगदानों की श्रृंखला शुरू होगी। थैंक यू मृणाल आपकी स्टोरी शेयर करने के लिए, इट इज ट्रूली इन्फ्लुएंसिंग। नाउ आई वुड रिक्वेस्ट अ स्पेशल वीडियो टू बी प्लेड फॉर माय फ्रेंड रीचा। रिचा बहुत अच्छी लड़की है और वो पढ़ाई भी बहुत अच्छा करती है। रिचा को हम स्कूल लेकर जाते हैं, वो चल नहीं पाती, उसका पैर थोड़ा टेढ़ा है। पढ़ाती है ट्यूशन में, स्कूल भी पढ़ती हूँ, ट्यूशन भी पढ़ती हूँ। शिक्षक कविता बोर्ड में वो देख नहीं पाती है, कहती मैम हमको दिख नहीं रहा है, रुक रुक के बात करती है। तो उसके करीब में जाकर फिर हम उसको जब पढ़ाते हैं और लिखाते हैं तो वो पढ़ लिख लेती है। पढ़ाई तो ज़्यादा ज़रूरी है, अच्छे से अच्छे उनको तरकीब बताई जाए पढ़ने की, उनको TLM के माध्यम से पढ़ाया जाए, छोटी छोटी बातों से उनको शाबाशी दी जाए। दिक्कत होती है लेकिन बच्चे पढ़ जाए तो टीचर्स का तो नाम होगा ही। चलोगी तो क्या करोगे? खेलूंगी। अब मैं चाहूंगी रीचा जो 7 साल की है वह अपनी और उसकी बड़ी बहन जो 14 साल की है परी यूपी से वह अपनी कहानी सुनाए। तो रीचा आप स्कूल में क्या क्या पढ़ती है? रीचा का अभी मूड नहीं है बात करने का, लेकिन ऐसा दिख के मुझे व्यतीत होता है कि परी बात करना चाहती है। जी। परी बहन को पढ़ाती हो? हाँ पढ़ाती है सर। और अपनी पढ़ाई कैसे करती हो? अब रिचा को जब स्कूल जाना होता है तो हम नहीं जाते हैं, और हमें जाना होता है तो रिचा नहीं जाती है स्कूल। अरे तो दोनों स्कूल जाएं, इसमें हम कैसे मदद कर सकते हैं ये बताओ। वो व्हील चेयर के लिए मतलब कह रहे हैं कि व्हील चेयर अगर रिचा को मिल जाए तो रिचा अपना स्कूल भी जा सकती हैं,
और अपनी पढ़ाई भी कर सकती हैं, हम भी पढ़ सकते हैं। वैसे अगर ऋचा को स्कूल जाना होता है तो हम नहीं जाते हैं, तो ऋचा को लेकर जाना पड़ता है तो हम नहीं जाते, और हम जाते तो ऋचा नहीं जाती है। परी, अभी तो आचार संहिता लगा हुआ है, इसलिए मैं आचार संहिता चुनाव आयोग की भंग नहीं कर सकती उत्तर प्रदेश में, लेकिन इतना जरूर कह सकती हूँ कि तुमने जो इच्छा व्यक्त की है, निश्चित रूप से उस इच्छा के संदर्भ में कोई ना कोई कार्य, कोई ना कोई सहयोग तुम्हारे पास चुनाव की जो अभी गतिविधि है उसका बिना उल्लंघन किए कोई ना कोई तुम्हारी इस अपील को निश्चित रूप से सुनेगा। मेरी अभी संविधानिक बंधन है, बंदिश है, इसलिए मैं कुछ नहीं बोल सकती, लेकिन मेरी मन की इच्छा क्या है शायद इन बंधे शब्दों में तुम समझ पाओ। लेकिन परी, तुमने बहन के नाते जिस जिम्मेदारी को निभाया है वो हम सबके लिए प्रेरणादायी है, वो हम सबको दिशा देता है कि हमें अपने परिवार और अपने समाज में किस भूमिका में रहना है। नमस्ते ऋचा। नमस्ते करो। तो दीदी पढ़ाती है, परेशान तो नहीं करती? बताओ करे, पढ़ाती है, बोलो। हाँ पढ़ाती हूँ। लेकिन तुम दीदी को परेशान तो नहीं करती? नहीं। पक्का? तो जितनी अच्छी तुम्हारी दीदी उतना ही बढ़िया तुम। जानती हो आज राष्ट्रीय बालिका दिवस है, तुम जैसी बेटियों का, परी जैसी बेटियों के सामर्थ्य का आज पूरे देश में उत्सव मनाया जा रहा है। देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने विशेष देश की बेटियों के नाम आज सुबह ही संदेश देके हर बेटी का अभिनंदन किया है, इसलिए प्रधानमंत्री जी की ओर से ऋचा तुमको और परी को विशेष रूप से बधाई। थैंक यू, थैंक यू। थैंक यू, थैंक यू ऋचा, धन्यवाद। परी परिया, अगला पार्टिसिपेंट ले लेते हैं। थैंक यू रिचा परी, आई वुड नाउ लाइक टू इनवाइट थर्ड विद अस। श्रीलक्ष्मी। Good afternoon, everyone. I am P. Sri Lakshmi. I am 13 years old. I live in Vandanavanam slum in Hyderabad, Telangana state. My father works as plumber and my mother is a housewife. And I am only one daughter. I am studying in 8th class in Ekalavya High School. I would like to become a doctor in my future to service the needy. And at all costs, we should not leave our educations. And all the girls should complete their educations irrespective of family conditions. My parents are sending me to school and education is my passion. I am the best example of my area. I feel very happy about Azadka Mitra Mahotsav. I remember the sacrifice of great freedom fighters and soldiers who are fighting for safeguarding the nation. Lack of girls are dropping out from the government schools, especially during the menstruation period, and there is no proper facilities for girls in schools during this period. Since I request the Honorable Minister that establish the sanitary vending machine and disposal vending machine for girls in schools and hostels. Thank you. Thank you, Sri Lakshmi, for being so erudite. The Prime Minister has proposed that 8,000 plus Janaushadhi Kendras in the country have 40 special products completely dedicated to women's health. One of those products is a sanitary pad. And today, sanitary pad across these 8,000 Janaushadhi Kendras are available at ₹1. Additionally, from the year 2014 to the year 2015, the Honorable Prime Minister ensured that every government school in the country has a separate toilet made for the girl child. Today,
Government of India works in collaboration with state governments to ensure that facilities for education are enhanced, especially to benefit young girls. I am sure that the state government, after the devolution of funds of the 14th and the 15th Finance Commission, the funds which are received from the Ministry of Education, Ministry of Health of the Government of India, takes into consideration your proposal, Sri Lakshmi. Okay, funds ma'am. Have been provided, and I'm hopeful that your district will conscientiously implement the same. My compliments, Sri Lakshmi, for your future endeavors in the medical field. As a young girl, you should be particularly proud of the fact that during the pandemic, we have close to 6.6 million Indian female frontline workers, which includes doctors, nurses, ASHA workers, who have protected our country against the ill effects of the COVID-19 challenge. So today, on your behalf, let me greet and express our gratitude to all the female frontline workers. Thank you, ma'am. श्री लक्ष्मी, आपके जैसे बच्चे सोसाइटी अपलिफ्ट करने के लिए बहुत कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं. थैंक यू सो मच. आई वुड नाउ लाइक टू इनवाइट 16 ईयर ओल्ड प्रिया फ्रॉम मध्य प्रदेश टू इंटरैक्ट विद अस. बोलिए प्रिया, हम आपको देख सकते हैं. नमस्ते, मेरा नाम प्रिया है. मैं 16 साल की हूँ. मैं बचपन से ही शुपरी के बालिगृह में रहती थी. अब मैं 2016 से शासकीय बालिगृह उज्जैन में रहती हूँ. मैं 11वीं में पढ़ रही हूँ. मेरा विषय आर्ट्स है. मेरी खेल में रुचि होने के कारण मैं इसी में कुछ आगे करना चाहती हूँ, और मैं खासकर वंचित बच्चों और परिवारों की मदद करना चाहती हूँ. मेरा बालिगृह बहुत अच्छा है. मुझे यहाँ खूब सुविधाएं मिलती हैं, और सारी मैडम दीदियां भी बहुत अच्छे से रखती हैं, बातें करती हैं, सुनती हैं. मेरे बालिगृह में डांस क्लास, योगा, सिलाई, ब्यूटी पार्लर, कराटे क्लास होती है. मुझे चित्र बनाना, डांस, योग करना, स्पोर्ट्स पसंद है. हमारा बालिगृह बहुत अच्छा है, परंतु इसे और अच्छा बनाने के लिए मैं कुछ सुझाव देना चाहती हूँ. जो बच्चे गृह में रहते हैं, उनकी पहचान की सभी पत्र जैसे आधार कार्ड, वोटर कार्ड, राशन कार्ड आदि तैयार होने चाहिए, जिससे हमें आगे की शिक्षा, रोजगार, आवास की सुविधा या अन्य कोई सहयोग लेने में मदद मिल सके. बड़े बच्चों के लिए पढ़ाई और बाकी कामों के लिए थोड़ी जगह अलग से होनी चाहिए, ताकि वो अपनी पढ़ाई अच्छे से कर सके, शांति से कर सके. अगर कुछ स्टाफ मेंबर्स अपने परिवार के साथ होम्स के कैंपस में रहें तो हमें अच्छा लगेगा, क्योंकि हमें भी एक परिवार जैसा वातावरण मिलेगा. इन सभी चीजों के साथ सबसे जरूरी बात मैं ये रखना चाहती हूँ, जब हम 18 साल की उम्र में जब यहाँ से बालिगा से निकलेंगे, यहाँ से हमें सपोर्ट मिले. 18 साल के पूरे होने के 2 साल पहले से हमें बाहर की दुनिया के बारे में बताया जाए, समझाया जाए, हमें अलग अलग विषयों के बारे में बताया जाए, साथ ही किस प्रकार हमें नौकरी करनी है ये बताया जाए, जिससे हम भी इस देश के आदर्श नागरिक बन सके. मैं मंत्री महोदया से इन सभी बातों के लिए प्रार्थना करती हूँ. इस आजादी अमृत महोत्सव के अवसर पर मैं ये कहना चाहती हूँ कि इस कार्यक्रम से बच्चों, खासकर लड़कियों को सशक्त करें, उन प्रदान करें, ताकि हम बच्चे जिम्मेदार नागरिक बन सके. अंत में मैं मंत्री महोदया से एक प्रश्न पूछना चाहती हूँ. मैं भी आपकी तरह महिला बच्चों के लिए काम करना चाहती हूँ. क्या आप मुझे बता सकती हैं कि आपका इस विषय पे काम करने का क्या कारण था? प्रिया, पहले तो इतने प्रभावशाली उद्बोधन के लिए हम सब की ओर से अभिनंदन स्वीकार करो. बच्चों के गृहों के बारे में तुमने जो चिंताएं व्यक्त की और जो सुझाव दिए, आज इस कार्यक्रम में हमारे जो सचिव महोदय हैं महिला और बाल विकास मंत्रालय के, वो भी जुड़े हैं. हम प्रधानमंत्री जी द्वारा घोषित और जिसे आशीर्वाद प्राप्त हुआ है, आर्थिक सहयोग प्राप्त हुआ है, ऐसे मिशन वात्सल्य की दृष्टि में तुम्हारे सुझावों को सम्मिलित करेंगे, और जो अपेक्षा तुमने आज व्यक्त की है उस पर खरा उतरने का भरसक प्रयास करेंगे. जहां तक कि तुम्हारा प्रश्न है
कि मुझे किस चीज ने प्रेरणा दी कि मैं महिला बाल विकास मंत्रालय में काम करूं। ये आदेश प्रधानमंत्री जी का था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जिस संगठन की मैं हिस्सा हूं, जिसकी मैं मेंबर हूं, उस संगठन में वर्षों पहले, आज से लगभग 12 साल पहले, मैं महिला मोर्चा की राष्ट्रीय अध्यक्षा भी रही। तो ये कहना उचित होगा कि महिलाओं और बच्चों के बीच में मेरा काम मात्र प्रशासनिक नहीं लेकिन राजनीतिक भी रहा। और अगर सामाजिक मेरी आप धरा देखें तो साल 2000 और 2001-2 में मैं WHO की ORS की गुडविल एम्बेसडर थी हिंदुस्तान के लिए। तो बच्चे और उनकी सेहत की दृष्टि से सामाजिक स्तर पर भी आज से 22 साल पहले मैं काम कर चुकी हूँ। लेकिन मेरे लिए ये एक विशेष आशीर्वाद है कि जिसने सामाजिक और राजनीतिक स्तर पर महिला और बच्चों के लिए काम किया, उसे प्रधानमंत्री जी ने आज 22 साल बाद 20 साल बाद प्रशासनिक ढांचे में भी सुधार लाने के लिए योगदान देने का अवसर दिया। मैं आपको धन्यवाद दूंगी, आप सब ने मुझे ये अवसर दिया और आप लोग ने मेरे को अधिक सुना, उसके लिए आप सभी को धन्यवाद। थैंक यू प्रिया अपनी स्टोरी शेयर करने के लिए। इतना सारा मोटिवेशन देश की हर एक बच्चे में होना चाहिए आगे बढ़ने के लिए। आई वुड फील रियली ग्रेटफुल टू नाउ इनवाइट 14 ईयर ओल्ड रुखसार फ्रॉम झारखंड to introduce herself. Good afternoon, everyone. I wish you all a very happy National Girl Child Day. Myself, Rukhsar Parveen. I am 14 years old and I belong to Ranchi district in Jharkhand. I live with my parents, a brother and two sisters. I like math subject because math is very interesting subject. I want to be a IAS officer. Bal Patrikar Karyakram ke dwara मैं और मेरे जैसे बहुत से बाल पत्रकार बाल अधिकार के मुद्दे पर जागरूक हुए हैं, जैसे कि बाल विवाह, बाल मजदूरी, पोषण इत्यादि। यूनिसेफ की इस कार्यक्रम की वजह से हम लोगों का कॉन्फिडेंस भी बहुत बढ़ा है और हम लोग CM, गवर्नर, स्पीकर इन लोगों से भी मिल चुके हैं। इसी जागरूकता और कॉन्फिडेंस की वजह से मैंने एक 9 साल की बच्ची चंदा, जो बाल मजदूरी का शिकार हो गई थी, उसे शिक्षा के साथ जोड़ा। एक दिन चंदा सामान बेचते बेचते मेरे घर पे आई। वो समय स्कूल जाने का हो रहा था तो मुझे लगा ये शायद स्कूल नहीं जाती है, तो मैंने उससे पूछा क्या तुम स्कूल जाती हो, तो उसने बताया नहीं दीदी मैं स्कूल नहीं जाती हूँ। तो मैंने उससे रीजन पूछा तो उसने बताया कि उसके मम्मी पापा उसे नहीं पढ़ाना चाहते हैं। तो मैंने चंदा से बोला कि देखो चंदा, तुम अपने मम्मी पापा को समझाना और बोलना मुझे पढ़ाई करना है, और वो फिर क्या बोलेंगे मुझे आके बताना। दूसरे दिन वो मुझे बताई कि उसके मम्मी पापा उसे नहीं पढ़ाना चाहते हैं, वो बोल रहे थे कि तुम बेटी हो, पढ़ लिख के क्या करोगी। तो फिर ये सारी बातें मैं अपने स्कूल गई और बाल पत्रकार साथियों को बताया। फिर हम लोग डिसाइड किए कि हम लोग उसके घर जाएंगे और उसके मम्मी पापा को समझाएंगे। फिर हम लोग उसके घर गए और उसके पेरेंट्स से बात की और बाल मजदूरी करवाने वालों को क्या सजा है उसके बारे में भी बताया, तो वो थोड़ा डर गए। और फिर दूसरे दिन चल के मैंने चंदा के एडमिशन अपने ही विद्यालय में करवा दिया। आज कन्या महोत्सव के शुभ अवसर पर मैं ये सभी लोगों से कहना चाहूंगी कि हम बच्चियों को एक ऐसा सुरक्षित भरा माहौल दीजिए जहाँ हम लोग आगे बढ़े और अपने सपने को साकार करें। मैम, मेरा एक प्रश्न भी है कि क्या आपको महिला नेता बनने के बाद कभी किसी चुनौती का सामना करना पड़ा? रुखसार, मुझे लगता है हर महिला में, हर बेटी में नेतृत्व करने की काबिलियत है। तो क्या मेरे लिए आसान था एक महिला होना और एक नेता होना? मुझे लगता है सवाल का सही जवाब यह है कि जब प्रधानमंत्री जी को प्रधानमंत्री जी का पद दिया गया तो उन्होंने कहा कि मैं मंत्रियों का प्रधान नहीं हूं बल्कि जनता का प्रधान सेवक हूं। तो नेता बनने में कठिनाई हो सकती है लेकिन सेवक बनने में कोई कठिनाई नहीं होती। That is a very motivational story, Rukhsar. हमारे साथ ये स्टोरी शेयर करने के लिए धन्यवाद। I would further like to invite
11-year-old Chandni from Rajasthan to share her inspiring story. हेलो एवरीवन, मेरा नाम चांदनी है, मैं 11 इयर्स की हूँ, मैं फोर्थ क्लास में मिकारो इंटरनेशनल स्कूल में पढ़ती हूँ। मैं उदयपुर में अपनी मम्मी, बड़ी दीदी और अपनी पेट डॉग कैंडी के साथ रहती हूँ। मैं फैशन डिजाइनर बनना चाहती हूँ। मुझे टीवी देखना, साइकिलिंग करना, ड्राइंग करना और सबके लिए गिफ्ट बनाना बहुत पसंद है। मैं बालिका गृह में रहती थी, अब मैं यहाँ बहुत खुश हूँ। मेरी मम्मी बहुत अच्छा खाना बनाती है और मुझे बहुत प्यार करती है, मैं भी बहुत प्यार करती हूँ। मैं वापस बालिका गृह नहीं जाना चाहती हूँ। मैं अपने देश से बहुत प्यार करती हूँ और अपने देश और देश की लड़कियों के लिए कुछ करना चाहती हूँ। मैम, आपसे ये प्रश्न पूछना चाहती हूँ, क्या मैं अपनी इस फैमिली के साथ रह सकती हूँ हमेशा? और मैं चाहती हूँ सभी बालिका गृह की लड़कियों को मेरी जैसी फैमिली मिले। थैंक यू चांदनी। पहले तो कैंडी ठीक है, तुम्हारा म्यूट कर दिया। कैंडी कहाँ है? कैंडी बाहर है, उससे मिलवाओगी? नहीं क्या आज यूनिसेफ के कार्यक्रम में आना था, इसलिए अम्मी ने कहा कि हटाओ कैंडी को। यस है ना। अब अगर कैंडी आसपास है तो यूनिसेफ से और मंत्रालय से कैंडी को मिलाओ तो। ओके। लेकिन तुमने जो सवाल पूछा ना चांदनी, उस सवाल में मेरे लिए एक कठिनाई है, बताओ क्या? मुझे काम करना पड़ेगा कानून की मर्यादा में, और मैंने जैसे कहा रुखसार को कि मैं नेता तो नहीं हूं जो झूठे वादे करूं, मैं सेवक हूं और सेवक को हमेशा मालिक को सच कहना पड़ता है, और हमारे लोकतंत्र में मालिक कौन है? प्रजा, मतलब कि नागरिक, मतलब कि तुम। तो तुम्हारे केस के संदर्भ में हमारे विभाग से लोग जानकारी राजस्थान सरकार से ले लेंगे, लेकिन मैं नहीं चाहूंगी कि तुम्हें कोई झूठा वादा करके तुम्हारा दिल तोड़ू। लेकिन हाँ, इतना जरूर है भारत सरकार की ओर से, यूनिसेफ की ओर से, हम सब की ओर से परिवार को हम बहुत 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 धन्यवाद कह सकते हैं, जो तुम्हें इतना प्यार दे रहे हैं, तुम्हें इतना खुश रख रहे हैं कि तुम्हारा आज मुस्कुराता हुआ चेहरा हमसे कह रहा है कि चांदनी, मात्र आज नहीं बल्कि आगे चल के भी इसी प्रकार के कार्यक्रमों में आकर अपने परिवार का और अपना नाम निश्चित रूप से रोशन करेगी। लेकिन दोबारा कह रही हूँ चांदनी, कैंडी से नहीं मिलवाया तुमने? लाओ फटाफट, कहाँ है? तुम तो शुरू से बैठी थी ना, मैंने तुमको स्क्रीन पर देखा, तुम इंतजार कर रही थी कि कब गुजरात से लोग राजस्थान आएंगे और बात करेंगे। अरे बाप रे, तो आप सबकी अब कैंडी के ऊपर दृष्टि पड़ चुकी है। तो कैंडी को भी बताना चाहते हैं कि आज चांदनी ने नेशनल गर्ल चाइल्ड डे पे आपके साथ यूनिसेफ के प्लेटफॉर्म पे डेब्यू किया। चांदनी, हम सब की ओर से ऑल द बेस्ट, तुम्हें बहुत बहुत आशीर्वाद, बहुत शुभकामनाएं, तुम सफल हो ऐसी हम सब की कामना है, प्रभु से प्रार्थना है। थैंक यू, थैंक यू सो मच चांदनी। Now, I would like to hand over this interaction to my friends Adiba and Ram. आज मैंने व हमारे साथ उपस्थित सभी दर्शकों ने बहुत कुछ नया सीखा। धन्यवाद आर्या और हमारे साथ साथी और हमारे साथ सभी साथियों को जो आज देश के विभिन्न हिस्सों से हमारे साथ शामिल हुए और उन्होंने अपने अनुभव
हमारे साथ साझा किया। अब मैं हमारी मुख्य अतिथि माननीय महिला एवं बाल विकास मंत्री श्रीमती स्मृति ईरानी जी को आमंत्रित करना चाहती हूँ। मैडम, हम आपका स्वागत करती हैं। धन्यवाद अदीबा। पहले तो आपको और राम को बहुत बहुत बधाई। आर्या के साथ मिलकर आप लोगों ने आज बखूबी इस कार्यक्रम का संचालन किया। हम सबके लिए गौरव की बात है कि कन्या महोत्सव आज यूनिसेफ के साथ सहयोग में भारत सरकार की महिला और बाल विकास मंत्रालय ने इतना बखूबी मनाया कि आज हमारी बेटियों की प्रतिभा और बेटों का संकल्प इस कार्यक्रम के माध्यम से राष्ट्र के सम्मुख हम प्रस्तुत कर पाए हैं। मैं दो तीन विषय कहकर ही अपनी वाणी को विराम दूंगी। एक घंटे के इस संवाद में कई चीजें उभर कर आई। एक बेटी उड़ीसा की जो बच्चों का संरक्षण करती है बाल विवाह से, एक बिटिया गुजरात की जो एक प्रमुख और प्रबल लेखिका है, एक बिटिया राजस्थान से जो कैंडी से बहुत प्रेम करती है और हम सबको प्रेरणा देती है कि इंसान को मात्र प्रेम ना करो बल्कि बाकी जो जीव है उनके प्रति भी सम्मान रखो, एक बेटा जो असम से ये पूछता है कि हम बाकी बेटियों की मदद कैसे कर सकते हैं, और एक जो अपनी बाकी तीन बहनों को असम से हमें जोड़ती है और अपनी गणित की प्रतिभा को बतलाती है। साथ ही उन बहनों को भी नमस्कार करती हूँ जो अपनी छोटी बहन को परी ऋचा को पढ़ाती है, हम सबको उसकी कहानी प्रेरणा देती है। अदीबा, आज बाकी सब चीजों की तो चर्चा हो गई, चाहे वो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का कार्यक्रम हो जिसमें चाइल्ड बर्थ पे लड़कियों के संरक्षण की जो हमारे यहाँ पे नंबर्स है वो और भी बढ़ते जा रहे हैं, लेकिन एक विशिष्ट कार्यक्रम के ऊपर आप सबका ध्यान आकृष्ट करना चाहूंगी, सुकन्या समृद्धि जो योजना है, आज उसके माध्यम से देश भर में 2,70,00,000 से भी ज्यादा बैंक के खाते खुले हैं। इसका मतलब एक परिवार किसी बैंक में या पोस्ट ऑफिस में अपनी बेटी के नाम से प्रधानमंत्री जी से प्रभावित होकर बैंक का खाता खोलता है, लगभग 1.5 लाख रुपए की राशि उसमें जमा होती है, इंटरेस्ट मिलता है लगभग 7.6%, और इस पैसे से एक दिन बेटी भी इस बैंक के अकाउंट की अधिकारी बनती है। आज मुझे कहते हुए गर्व हो रहा है कि अब तक 2,70,00,000 से ज्यादा जो बैंक के खाते खुले हैं हमारी बेटियों के लिए, उसमें 1,00,00,000 से भी ज्यादा की धनराशि पाई गई है, और हमारे देश में 19,500 से ज्यादा ऐसे गांव हैं जिसमें प्रत्येक परिवार ने अपनी बेटी के लिए सुकन्या समृद्धि योजना के अंतर्गत बैंक का खाता खोला है। तो हम कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और जो संपूर्ण सुकन्या ग्राम है वो बेटी को बढ़ाने के संकल्प को भी आगे लेकर जाते हैं। आज प्रधानमंत्री जी के हाथों राष्ट्रीय बाल पुरस्कार वितरित किए गए। देश भर में 29 बच्चों को जब ये पुरस्कार मिला तो उसमें से 14 बेटियां थी, मतलब कि जो रूपांजलि ने असम से कहा कि बेटियां बेटों से कम नहीं है, उसको आज प्रतिस्थापित हमारी बेटियों ने प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार के भी माध्यम से किया। और जब हम सब चर्चा कर रहे थे अदीबा, तब ये भी ध्यान में आया कि स्मृति मर्दाना जो है, मंधाना जो है, उन्हें ICC ने विमेन्स क्रिकेटर ऑफ द ईयर अवार्ड 2021 से भी सम्मानित किया। मतलब आज बेटी चाहे लेखिका हो, चाहे गणित की विशेषज्ञ हो, चाहे वो बेटी सेल्फ एंटरप्राइज में अपने आप को सम्मिलित करती हो या खेल जगत से हो, हमारे देश की बेटियों ने भिन्न भिन्न क्षेत्रों में देश का नाम रोशन किया। और अदीबा, ये भी कहना उचित होगा जो मार्स का मिशन था, उस मिशन की जो नेतृत्व करने वाली महिलाएं इसरो में थी, उन्होंने भी राष्ट्र का गौरव बढ़ाते हुए विश्व भर को यह संदेश दिया कि हमारी बेटियां न सिर्फ पर्यावरण को संरक्षित रखती हैं बल्कि नवाचार के माध्यम से, साइंस और टेक्नोलॉजी के माध्यम से नए कीर्तिमान विश्व भर में स्थापित करती हैं।
तो आज यूनिसेफ की इस पहल का मैं अभिनंदन करते हुए दो बातों का एक बार फिर उल्लेख करूंगी। एक, जैसा कि मैंने कहा, एक कोलिशन बनाए उन बच्चों का जो बाल विवाह को रोकने में अपनी ओर से योगदान देते हैं, और जिस प्रकार से मैंने आर्या से चर्चा की कि हम लोग मिलकर मेंटल हेल्थ चैलेंजेस जो बच्चों के हैं उसके संदर्भ में एक नया संवाद शुरू करते हैं, और साथ ही लास्टली मध्य प्रदेश से हमारी बेटी ने जो बाल गृह के संदर्भ में सुझाव दिए हैं मिशन वात्सल्य के अंतर्गत, उन सुझावों को रेखांकित कर कैसे हम भारत सरकार के प्रयासों को और भी सशक्त कर सकते हैं, इन सभी विषयों पर निश्चित रूप से आज आपके सुझाव और यूनिसेफ के योगदान से हमारे मंत्रालय को बहुत लाभ होगा। एक बार फिर अदीबा आपको, आर्या को, चांदनी को और हर उस बेटी को और मृणाल जैसे बेटे को बहुत बहुत धन्यवाद जो कन्या महोत्सव में इस कार्यक्रम में उन्होंने अपने योगदान से चार चांद लगाए। मेरी ओर से, भारत सरकार की ओर से राष्ट्रीय बालिका दिवस की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बधाई। आज हमें सुनने के लिए और हम सभी को एक ऐसे समाज के निर्माण के लिए प्रोत्साहित करने के लिए धन्यवाद जिसमें समावेशिता और लैंगिक समानता है। हमारे साथ अपने शब्दों को साझा करने के लिए धन्यवाद मैडम राम। दुर्भाग्य से हम इस उत्सव का अंत कर रहे हैं। सभी कहानियों का अंत होता है और मेरा मानना है कि यह हम सभी के लिए एक समावेशी समाज के निर्माण की तरफ एक बड़ा कदम है। हाँ जी बात, मैं आपके विचार से पूरी तरह सहमत हूँ। आप सभी का बहुत धन्यवाद कि आपने आज हमारी बात सुनने के लिए समय निकाला और आप सभी आज यहाँ जुड़े। आज का सत्र बहुत ही अच्छा रहा, बहुत सी सीख, और निश्चित रूप से हमारे देश में बच्चों की भागीदारी के महत्व को दर्शाने वाला यह एक अद्भुत अनुभव रहा। आपके प्रयासों और कड़ी मेहनत के लिए हम आप सभी को धन्यवाद देते हैं। हमारी ओर से आप सभी को राष्ट्रीय बालिका दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद। थैंक यू, नमस्कार। थैंक यू वेरी मच, नमस्कार।